अधिक दुबला रहने से आदमी मुँह गाल सट जाता है, चेहरा खराब रहता है। तो शरीर में थोड़ा सा वसा होना चाहिए। नेक्स्ट, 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 आयांश ने आज यार नहीं न उठाया उसको। सुबह सुबह था ना, नहीं उठाया। घंटा भी था वो लोग सोया हुआ था जब Next. उठा के लाया। 5 बजे उठा दिए, 4 बजे से पहले हम नेक्स्ट। भोजन के बाद में पेशाब करना जरूरी है। चल बैठ जाओ, भोजन के उपरांत पेशाब होना चाहिए। बैठ के और मल पहले त्यागने के समय में 3-4 मिनट से अधिक नहीं। अच्छा जो क्या करो, अगर 5, 6, 7, 10 मिनट हो गया तो यानी कब्जियत है। तुम अनुलोम विलोम करो पहले। एक बार फ्रेश हो जाना ये चाहिए। वाला इसका इसके पाठ ही करता पद्मासन बैठो। चलिए नेक्स्ट। हाँ, अब 1 घंटा लगाएगा मन त्यागने में। स्पाइन से भी इससे, हाँ ऐसे चलो, नाक से ये ट्रेन का इंजन है। चलिए।